भाई आप भी मेरी तरह यही सोचते होंगे कि जो लोग प्लेन में पोटी करते हैं तो उनकी पोटी जाती कहाँ है, कहीं नीचे तो नहीं गिर जाती। भाई पहले तो आप ये समझ लो कि प्लेन से कभी पोटी नीचे नहीं गिरती। एयरप्लेन का अपने क्लीनर सिस्टम होता है। मान लो जैसे आप प्लेन में पोटी कर रहे हो तो वो पाइप के सहारे नीचे जाकर एक बॉक्स में जमा हो जाती है। अब बॉक्स भी कोई छोटा मोटा नहीं जो एक दो के हगने से फुल हो जाएगा। ये बॉक्स 1000 गैलन का होता है जो कि स्पेशल टॉयलेट के लिए ही होता है। अब प्लेन जैसे ही नीचे उतरता है तो इसकी साफ सफाई रोज होती है। हफ्ते में 2 बार धुलता है ये बॉक्स पानी से। तो ऐसी और मजेदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर भी करें। सब्सक्राइब कर लो और घंटा बटन दबा दो।